हाय एवरीवन, तो क्या हाल है तुम लोग का। तो आज के वीडियो में कंपेयर करूंगा, जैसे कि मेरे पास दो बाइक है, R15 है और एक जावा है। तो आज मैं देखूंगा कि दोनों में से एग्जॉस्ट है, दोनों का साइलेंसर में से सबसे ज़्यादा आवाज़ कौन सा बाइक से आता है। तो आज मैं पूरा बाइक धोया हूँ अच्छे से और आज देखूंगा कि दोनों में से ज़्यादा पावरफुल साउंड किसका है। तो मेक श्योर यू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल, ठीक है। तो आज का मौसम देख कितना खतरनाक है भाई, कितना खतरनाक सा मौसम है। बादल भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा किया हुआ है। ठीक है, तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं पार्किंग में आ चुका हूँ। जैसे ये मेरा घर का पार्किंग है, ये गेट है, ये मेन दरवाज़ा, ये छोटा वाला दरवाज़ा है। अभी पार्किंग में उतना काम होना बाकी है और अभी प्लास्टर होने बाकी है, कलर होना बाकी है। तो ये रहा मेरा दो बाइक। आज मैं दोनों को कंपेयर करूँगा। इसमें दो साइलेंसर है और उसमें सिंगल साइलेंसर है। जावा 300 सीसी का और ये है 155 सीसी का। तो आज प्रॉपर एक वीडियो बनाऊँगा नहीं और दिखाऊँगा कि दोनों में से सबसे ज़्यादा आवाज़ किससे आता है, सिंगल साइलेंसर से कि डबल साइलेंसर से। तो ये देखो, जो भी बोलो भाई, दोनों बाइक का कंपैरिजन अलग है। एक स्पोर्टी लुक देता है और एक ये देता है प्रॉपर क्रूज़ बाइक। तो अच्छा दिखता है भाई, दिख रहा है लुक। थोड़ा सा घर में कम बाकी लाइटनिंग हो जाएगा, लाइट वाइट लग जाएगा तो अच्छा से वीडियो बनाएगा और अच्छा से प्रॉपर दिखेगा। फिर भी अच्छा दिख रहा है। ये देखो पीछे से मम्मी पापा से पूरा लड़ाई जीत कराने के बाद खरीदा है। ये वो अपने लिए खरीदा था, ये तो फैमिली के लिए खरीदा है, क्योंकि मम्मी इस पर बैठती नहीं है। मम्मी सिर्फ इस पर बैठती है, जावा पे। तो ये बहुत ज़्यादा दिक्कत है R15 के साथ। तो मम्मी को जावा ज़्यादा पसंद है। ये देखो, अच्छा दिखता है दोनों एक साथ में। ठीक है, अब मैं देखूँगा कि दोनों साइलेंसर में से सबसे ज़्यादा आवाज़ किस में आता है। सबसे पहले R15 का। तो ये था R15 का साउंड। अब मैं ट्राई करूँगा जावा का साउंड, देखूंगा डबल साइलेंसर इसमें अच्छा से रिकॉर्डिंग कर। दोनों बाइक का आवाज़ तुम लोगों ने सुन लिया। कमेंट में बताना कि दोनों में से ज़्यादा पावरफुल आवाज़ किसका आता है। तो अभी मैं जा रहा हूँ घूमने, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना एंड सब्सक्राइब करना।